हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? होप एवरीथिंग इज़ फाइन एट योर एंड। और इधर भी ठंड बढ़ गई है, तो आज का वीडियो कुछ खास है। एक तो इस तरह से, क्योंकि मेरा एक मर्चेंडाइज है फ्रॉम द यूट्यूब ब्रांडिंग से। ये देखिए जो मैंने डाला हुआ है, सी मल्होत्रा द इंडियंस। होप आपको अच्छा लगा होगा और आई एम फीलिंग ऑल्सो वेरी गुड। एंड इससे एक थोड़ा प्रोफेशनल वाला फीलिंग जो आ रही है एंड एक डेडिकेशन दिख रही है टुवर्ड्स यूट्यूब, जो मेरे में अंदर तो है ही है। उसके साथ अब जो कहते हैं ना, जो दिखता है वो बिकता है, तो थोड़ा दिखने में भी थोड़ा लगना चाहिए। तो दिस इज़ द रीज़न आई हैव गॉट दिस, यू कैन सी। एंड फ्रेंड्स, यू कैन सी हियर मल्होत्रा द इंडियंस द ब्रांडिंग। सो ये थोड़ा मैंने नीचे किया तो आपको अच्छे से दिख जाए। यू कैन सी यो। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे फिर से सबसे पहले बात करते हैं इस टी शर्ट हुडी की। ये विद यूट्यूब ब्रांडिंग और विद दिस लोगो, ये मैंने एक वेबसाइट से तैयार करवाया। एंड एनी यूट्यूबर हु वांट्स टू हैव दिस थिंग फॉर देयर चैनल, दे कैन डेफिनेटली कमेंट बिलो। आई लेट देम नो कि कहाँ से ये आप बना सकते हैं। और इसकी क्वालिटी वाइज बहुत ही बेहतरीन इसका ये कपड़ा है और एवरीथिंग इज़ वेरी नाइस और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और एक अपना डेडिकेशन, एक ब्रांडिंग सी मुझे अपने चैनल की तरफ से एक डेडिकेशन सी इसमें दिख रही है, मल्होत्रा द इंडियंस। तो मेन एक इसमें जो था वो बात थी ये। और इसके बाद एक आज के वीडियो में जो ख़ास बात हम करेंगे खाने पीने के बारे में। तो खाने पीने का चस्का किस किस को है, हर एक को कुछ ना कुछ तो पसंद होता ही है खाने में। किसी को मीठा पसंद है, किसी को नमकीन पसंद है। तो खाना बनाने के लिए एक सबसे ज़रूरी क्या चीज़ है? हाँ फ्रेंड्स, तो खाना बनाने के लिए सबसे ज़रूरी है किचन नंबर 1 पे। और किचन के अलावा आपको क्या चाहिए? किचन में खाना बनाने वाला। तो अगर आप शादीशुदा हैं तो फिर बीवी अगर को खाना बनाना आता है तो ठीक है। कई बार बीवी को भी खाना बनाना नहीं आता। और नाउ कमिंग टू लेडीज़। और लेडीज़ में किसी की अगर हॉबी है खाना बनाना, तब तो अच्छा है। और जिसकी हॉबी नहीं है, देन अगेन ए प्रॉब्लम, कौन बनाए खाना? तो इसी क्वेश्चन का आंसर करते हुए एक टेक्नोलॉजी से भरा हुआ वीडियो फिर से लाया हूँ आज मैं। तो इसी से रिलेटेड टेक्नोलॉजी है रोबोटिक किचन की। यस, ये है सलूशन उन लोगों के लिए जिनको खाना अब तो पसंद है लेकिन बनाना नहीं आता, या जिनको बनाना आता है तो बनाने का दिल नहीं करता। तो एनीथिंग। और नंबर 3, बाइयाँ जो आजकल नहीं मिल पा रही हैं। अब सबको घर घर की कहानी है, कितना नखरा आपको मेड्स का उठाना पड़ता है, पैसे देने के बावजूद काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो उन सब का सल्यूशंस इस वीडियो में मिलेगा, जो कि टेक्नोलॉजी से रिलेटेड आ रहा है। और इस टेक्नोलॉजी का नाम है रोबोटिक किचन कुक। यस दोस्तों, ये है नई टेक्नोलॉजी लेटेस्ट, जो कि जर्मनी में तैयार कर ली गई है। होप इंडिया में भी ज़रूर आए, क्योंकि इंडिया में सबसे ज़्यादा फूडीज़ आई थिंक हैं और नॉर्थ इंडिया में तो काफ़ी फूडीज़ हैं। सबको पता है पंजाबी लोग कानू खान पीन का बहुत शौक हैगा। दिस इज़ द पंजाबी। एंड तो प्लीज़ खाने पीने के लिए और खाने पीने का मज़ा लेने के लिए फ्यूचर में जो ऑटोमेटिक चीज़ आपके सामने आपके किचन में थोड़े दिनों में या कुछ नेक्स्ट ईयर या 1-2 साल बाद पहुंचने वाली है, तो उसका लुत्फ़ अभी से उठाइए हमारे चैनल पर। और चलिए शुरू करते हैं। यो। तो फ्रेंड्स, ये रहा रोबोटिक किचन कुक। ये एक पूरा सिस्टम की तरह आपके काम करेगा। इसमें एक आपको टच स्क्रीन मिलेगी बाहर की तरफ, जिसमें आपको रेसिपीज़ मिलेंगी, डिफरेंट इमेजेस होंगी। जो भी आपको पसंद है उसमें आप फीड कीजिए और उसके रिलेटेड इसमें सामान रख दीजिए। ये एक सेल ट्रे की तरह होगा। तो वो रखने के बाद ये सारा काम अपने आप करेगा। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आपने क्या करना है, अपनी स्क्रीन पे जाके इसको एलोकेट करना है काम कि मुझे ये बना के दीजिए, और उसमें डालिए उससे रिलेटेड सामान, जो कि उसके स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाएगा कि ये रिक्वायरमेंट है इस चीज़ को बनाने के लिए।
तो ये थी एक छोटी सी झलक रोबोटिक किचन की, किचन कुक की। कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताइए, और इस ब्रांडिंग मर्चेंडाइज के बारे में आपको कुछ भी डिटेल चाहिए मुझसे कि मैंने कहाँ से बनाई, कैसे बनाई, कितना दिन लगा, अमाउंट इसका बड़ा इकोनॉमिकल है, आपको ज़्यादा टेंशन की बात है नहीं है, और क्वालिटी वाइज इट इज़ सुपीरियर। तो प्लीज़, तो इस वीडियो का मेन मैसेज तो एक था रोबोटिक किचन जो मेरे टेक वीडियोस की सीरीज़ में भी जाता है, और सबसे बड़ा जो फीचर जो मैं शेयर आज करना चाहता था वो था ये। अब मुझे आप ऐसे ही मेरे मर्चेंडाइज के गेटअप में मेरे हर एक वीडियो में देखेंगे। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और ये नई इनोवेशन जो मुझे आइडिया कहाँ से आया वो मैं बता दूँ। टेक्नोलॉजी से मुझे आइडिया आया था इस ब्रांडिंग का, और इस तरह से ये मैंने खुद ही डिज़ाइन किया खुद, और वहाँ से आइडिया लेके तो मैं भी इंस्पायर हुआ कि वो एक अच्छा लगता है। अगर आप उनकी वीडियो देखें आजकल, पहले वाले नहीं, तो भी एक यूनिफॉर्मिटी रखते हैं, यूनिफॉर्म में रहते हैं अपने ड्यूरिंग रिकॉर्डिंग ऑफ देयर वीडियोस। तो उनसे इंस्पायर होकर मैंने ये स्टार्ट किया और इसको कंटिन्यू करूँगा, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ डू हिट लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और हमारे चैनल को आगे बढ़ाते रहिए। यो।